नमस्ते फ्रेंड, इस वीडियो में जानेंगे डोर के ऊपर ग्राइंडर कैसे लगाते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों 120 नंबर ग्राइंडर पेपर हम ले लिए हैं, ग्राइंडर के ऊपर लगा लिए हैं। अब इसको ऊपर मार के दिखाएंगे। धूप बारिश से खराब हो चुका था, देख सकते हैं आप, कोई रेशा नहीं इसमें बुझा रहा फ्रेंड। तो इसको अच्छी तरह से लगा लेंगे फ्रेंड। यहाँ पर देखिए इसका रेशा कितना ज़बरदस्त निकलेगा फ्रेंड। तो सारा प्रोसेस मैं बताने वाला हूँ ग्राइंडर के ऊपर कैसे अच्छी तरह से डोर पर लगा सकते हैं। तो सागवान है फ्रेंड, देख सकते हैं यहाँ पर धूप बारिश के कारण से यहाँ पर ख़राब हो चुका था। तो मैं इस टाइम इसमें पॉलिश करने आया हूँ बिहार पटना ज़िला में। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर पटना में आया हूँ इसको पॉलिश करने के लिए। तो सर ने बुलाया था हमको। देख सकते हैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा ख़राब था डोर। 2 साल हो गए थे इसको दरवाजे बनाने के लिए, बना के रखा हुआ था, लगाया हुआ था गेट। तो उसको खोल के देख सकते हैं यहाँ पर रेशा कितना शानदार निकल चुका है फ्रेंड। यहाँ पर तो प्योर सागवान है फ्रेंड ये डोर। इसकी वीडियो में बहुत जल्दी मैं लेके आने वाला हूँ फुल जानकारी के साथ में। तो एंड तक बने रहे फ्रेंड, मैं सारा प्रोसेस इस वीडियो में बताता हूँ ग्राइंडर कैसे लगाया जाता है इसको डोर के ऊपर। तो चलो फ्रेंड शुरू करते हैं। तो ऐसे ही एक बराबर लगाना है फ्रेंड, क्योंकि एक ठिमल मत लगाइएगा, सारे पासे ध्यान से लगाइएगा क्योंकि टोआ पड़ सकता है। तो अपना हिसाब से लगाइएगा, थोड़ा सा से प्लेन कर हो सकता है। तो ऐसे ही अच्छी तरह से लगा लेंगे फ्रेंड। ध्यान से लगाना है फ्रेंड, इधर उधर ना जाए। क्योंकि अच्छी तरह से लगा लेने हैं फ्रेंड। यहाँ पर देख सकते हैं तो बहुत हाल ख़राब था डोर का। अब देख ही रहे हैं फ्रेंड, इसका रेशा जमीन नहीं दिखाई दे रहा है, थोड़ा सा भी नहीं दिखाई दे रहा है रेशा इसका। मैं सारा कंप्लीट बतलाता हूँ इसमें रेशा कितना ज़बरदस्त है सागवान में। तो चलो फ्रेंड, थोड़ी सी लंबी वीडियो हो जाएगी, इसीलिए मैं तेज़ कर दिया हूँ। तो सारा प्रोसेस मैं दिखा सकता हूँ। देख सकते हो दोस्तों रेशा कितना ज़बरदस्त है इसका सागवान में निकल रहा है 120 नंबर पेपर से फ्रेंड। कारपेंटर भाई करते हैं सही तरीके से, ग्राइंडर नहीं लगा पाते हैं वो। मैं उतना भी माड़ा नहीं कहूँगा, जितना भी काम करते हैं हमारे कारपेंटर भाई तो थोड़ा सा ध्यान से करें, क्योंकि ज़रूरी नहीं है भाई पेंट ही करवाना होता है सर को, किसी को भी पॉलिश का भी डिमांड हो सकता है। तो इसीलिए काम साफ़ सुथरा करिए थोड़ा सा, क्योंकि हमको झेलना पड़ता है, इसमें दिक्कत आना पड़ता है। तो गूंद गांद ऐसी छोड़ देते हैं, जोड़ जाड़ हिलते रहते हैं गेटों के। तो सब काम मत कीजिएगा कारपेंटर के लिए, यही उम्मीद है हम भाइयों के लिए। तो देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पर रेशा कितना ज़बरदस्त निकल चुका है इसमें। ज़्यादा मैं बुराई नहीं करता हूँ फ्रेंड कारपेंटर के लिए, यानी थोड़ा सा ध्यान दें थोड़ा सा काम के लिए। कई बार पेंटर भाई इस टाइम फ्रेंड मैं पटना ज़िला में हूँ। तो आप कहीं भी करवा सकते हैं, बिहार स्टेट में आया हूँ मैं यहाँ पर पॉलिश करने के लिए। तो हमको कॉल कर सकते हैं, गौरी भाई पॉलिश चैनल के ऊपर सब्सक्राइब करके रखे फ्रेंड। यूट्यूब के ऊपर जाइए, गौरी भाई पॉलिश कीजिएगा, सर्च आ जाएगा फ्रेंड। गूगल पर भी हमारा आ जाएगा अकाउंट। तो करवा सकते हैं फ्रेंड, धूप बारिश के लिए बहुत बेस्ट है पॉलिश। पेंट में यह होता है फ्रेंड थोड़े बाद करवाना पड़ता है, क्योंकि पेपड़ी उधर जाता है। तो पॉलिश में दोस्तों कोई सवाल ही नहीं हो सकता पेपड़ी का, तो इसकी लाइफ होती है कम से कम 25-30 साल कहीं नहीं इसका जाता फ्रेंड, इतनी लाइफ है पॉलिश की। तो मटेरियल फ्रेंड हम एशियन का यूज़ करते हैं इसके ऊपर, डोर के ऊपर। तो लकड़ी के ऊपर ही करते हैं फ्रेंड, कोई पाउडर मिलावट नहीं, कुछ नहीं करते इस वीडियो में। तो मैं सारा प्रोसेस में लेके आने वाला हूँ, इस वीडियो की जानकारी पूरा दूंगा फ्रेंड मैं।